दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे पास है एक माइक्रोटेक की यूपीएस। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास माइक्रोटेक यूपीएस एक उपलब्ध है जिसका मॉडल नंबर है EB700। EB700 आज हमारे पास एक उपलब्ध है। तो इसकी समस्या ये है, जैसे हम इसको मेंस में इन करते हैं सप्लाई 220, इसे इसमें कुछ खटखट की आवाज़ आने लगती है। चेंज ओवर इसका काम नहीं करता है। तो अभी मैं आपको चेक करवा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने अपनी जो बैटरी की नेगेटिव पॉजिटिव वायर है यहाँ से मैंने कनेक्ट कर ली है और यहाँ पे हमारा यूपीएस ऑन हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यूपीएस ऑन हो चुका है। अब मैं इसमें अपनी 220 की इन सप्लाई इन कर रहा हूँ। तो अभी आप देखेंगे किस तरीके से हमारा फॉल्ट कर रहा है। तो इसको निकाल के इधर साइड में लगा देते हैं। तो ये मैं अपनी 220 की सप्लाई यहाँ पे जैसे ही इसमें इन करूँगा, इस तरीके का आपका बर्जर आपको साउंड का इंडिकेशन मिल जाता है, जो खट खट करके इस तरीके का आपका इंडिकेशन मिलता है। यहाँ पे हमारी जो लाइट है कुछ इस तरीके से ब्लिंक कर रही है। ये हमारा यूपीएस ऑन है और ये हमारा मेंस का, यहाँ पे आप देख सकते हैं, शायद दिखाई दे, यहाँ मेंस की लाइट जो है हल्की ब्लिंक कर रही है। तो आज हम इसी फॉल्ट को ठीक करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने अपनी पीसीबी को ओपन कर लिया है। मल्टीमीटर को AC रेंज में कर लेंगे और उसके बाद अब हम अपनी लाइन 220 इन करेंगे इसमें। और उसके बाद हम जो हमारा सेंसिंग ट्रांसफार्मर लगा होता है उस पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो ये हमारा बर्जर आना स्टार्ट हो गया है। अब आप सेंसिंग ट्रांसफार्मर पे वोल्ट कितने चेक कर लें, कितने वोल्ट आपको मिल रहे हैं। ये हमारा वोल्ट जो आ रहा है 24 वोल्ट के करीब, ये ठीक है। अब यहाँ पे आपका 2 डायोड लगाया गया होगा जिसका नंबर होगा 4007, उस पर आप कंटिन्यूटी चेक कर लें। तो मैं अभी आपको चेक करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों हमने अपने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज में सेट कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। और अब हम अपने जो 4007 डायोड लगाए गए हैं उस पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ पे हमारे 2 लगाए गए हैं, इन पर आप चेक कर लें। कोई शॉर्ट होगा तब भी इस तरीके का आपका फॉल्ट आ सकता है। तो यहाँ पे मैं एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ इसलिए थोड़ा समस्या हो रहा है। तो ये ओके है। और इस पर अगर हम देखें तो इस पर भी कोई हमको बीप नहीं मिल रही है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये ठीक लग रहे हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है ये अंदर से ब्रेक हो जाते हैं और हमारी वैल्यू बराबर आती है, तब भी ऐसी समस्या हमको मिल सकती है। यहाँ से आपको मल्टीमीटर में ये ठीक बताएंगे, लेकिन कभी कभी अंदर से ब्रेक हो जाते हैं। तो अभी हम इसको नया डालेंगे, उसके बाद चेक करेंगे। अगर हमारी फॉल्ट यहीं पे समाप्त हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो उसके आगे भी हम आपको बताएंगे क्या क्या आपको चेक करना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने अपने डायोड को नया डाल दिया है। अभी पुराना वाला हमने इसको रिमूव नहीं किया है, केवल अभी इसको चेक करने के लिए यहाँ पे हमने लगाया हुआ है। अभी हम चेक करके अगर हमारा फॉल्ट क्लियर होता है उसके बाद में अभी हम इसको अच्छे से ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने अपनी वायर जो है कनेक्ट कर ली है। अब अपनी जो 220 की सप्लाई है मेन, उसको अब हम इन करेंगे। तो ये रही मेरी पावर प्लग यहाँ पे, और अभी हम बोर्ड में इसको इन करते हैं। तो ये अब हमने इसको इन कर दिया है। अब हमारा कोई भी साउंड हमको नहीं मिल रहा है। यहाँ पे हमारा फ़ैन भी ऑन हो गया है, हमारा फ़ैन भी ऑन हो गया है। यहाँ पे शायद आपको दिख जाएगा, ये हमारा चार्ज भी करने लगा है और मेंस ऑन भी हो गया है। अब हमको कोई इंडिकेशन नहीं मिल रहे हैं, जैसा कि आपको इस तरीके के पहले भी इंडिकेशन मिलते थे। तो इस तरीके से दोस्तों कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमारे जो डायोड लगे होते हैं वो चेक करने पे सही बताते हैं, लेकिन क्या होता है वो अंदर से वीक होते हैं, ख़राब होते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी चेक कर सकते हो। चेक करने के लिए आप डायोड को कट कर लें और उसके बाद दूसरा लगाएं। आपका फॉल्ट तब नहीं क्लियर होता तो आप डायोड को, उसी डायोड को फिर से सोल्ड करके आपको दूसरा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से जब मैंने इसको कट कर लिया था। अगर ये हमारा फॉल्ट अभी सही नहीं होता तो हम इसको फिर से लगा सकते थे।
तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, और जो भाई लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ और नई फॉल्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।